अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को संडे स्नैक्स टाइम बताने वाली हूँ। मे बी आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे। ये मेरा एग फ्राइज़ है, पोटैटो एग फ्राइज़ है। बहुत ही यमी एंड ईज़ी रेसिपी है। मे बी अगर आप फुल वीडियो देखेंगे तो आपको स्टेप बाय स्टेप सारी रेसिपी समझ आ जाएगी एंड ईज़िली आप लोग कुक कर सकेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो थम्स अप कीजिएगा, फीडबैक भी दीजिएगा अगर आपको वीडियो ज़्यादा अच्छी लगी हो तो। हम अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले आप इसका इंटरफेस देख लेंगे, ऐसे बनेंगे। देन हम लोग आपको एंड में प्रोसेस बाय प्रोसेस एक एक चीज़ समझाएंगे कि ये कैसे बने। तो लेट स्टार्ट द वीडियो। सबसे पहले हमने 4 एग ले लिए हैं। हमने 2 पोटैटो ले लिए हैं, उनको फ्राइज़ के शेप में कट करा। अनियन एंड टोमेटोज़ ले लिए मैंने। देन ये इंग्रेडिएंट्स है। मिक्स गरम मसाला 1 टेबल स्पून लिया है मैंने हल्दी ली है, आप लोग भी हस्बे जायका ले लीजिए। कुटी हुई लाल मिर्च 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून, मेरे पास ज़ीरा है एंड चाट मसाला 1 टेबल स्पून, नमक हस्बे जायका। ठीक है, इंग्रेडिएंट्स थे। अब मैंने पानी ले लिया था एंड इसमें अपने पोटैटोज़ डाल के इसे बॉईल करना शुरू कर दिए थे। मैंने अपने स्नैक्स इसमें डाल दिए, मतलब अपने पोटैटोज़ जो थे वो मैंने बॉईल करने के लिए रख देना ताकि सॉफ्ट हो जाए, इसे हम फ्राई नहीं करेंगे। दैन एक पैन ले लेना है। आप लोगों ने इसमें जिंजर एंड गार्लिक का पेस्ट ऐड करके इससे वेल तरीके से आप लोगों ने मिक्स करना है। फर्स्ट इसे गर्म होने देंगे हम लोग नॉर्मल फ्लेम पे एंड देन देख सकते हैं इसको अच्छी तरह मैंने ऑयल के साथ मिक्सअप कर लिया है। मिक्सअप करने के बाद मैंने इसमें अनियन ऐड कर दिया है। मैंने इसमें अनियन ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेना है। ये मेरी चॉप हुई हुई अनियन है, मतलब मैंने इसको अच्छी तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था। ठीक है, ये मेरी अनियन आप देख सकते हैं नॉर्मल से इसका कलर चेंज हो गया। हाँ, आप देख सकते हैं इसमें मैंने अब टोमेटोज़ ऐड कर दिए हैं अपने। टोमेटोज़ ऐड करने के बाद इसको हम वेल तरीके से मिक्सअप करेंगे। देख सकते हैं आप लोग, मैं इसको मिक्सअप कर रही हूँ एंड देन उसके बाद इसको अच्छी तरह से हम लोग ना चॉप फाइल में इसको करते रहेंगे, मतलब इसे चॉप करेंगे हम अच्छी तरह। पहले इसे हम लोग थोड़ा सा होने देते हैं। देख सकते हैं मैं स्पून की हेल्प से इसे चॉप कर रही हूँ टोमेटोज़ को एंड अनियन को, ताकि ये काफ़ी मोटे-मोटे मुँह में ना आए। ठीक है, एंड देन इसको अच्छी तरह से करते रहेंगे ताकि ये सारे घुट जाएँ एंड अच्छी से इसकी क्यूरी बन जाए, ताकि जायका बहुत अच्छा आए एंड मज़ा आए। देख सकते हैं आप लोग, ये बिल्कुल मसाला टाइप बन चुका है। इसकी क्यूरी रेडी हो चुकी है। मैं आपको दिखा रही हूँ इसका इंटरफेस कैसी बनेगी, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। ये मैंने फ्राइज़ अपनी क्यूरी के अंदर डाल दिए हैं। देन इसको अच्छी तरह से मिक्सअप मारूँगी मैं। देख सकते हैं आप लोग कि मैं मिक्सअप कर रही हूँ इसे अच्छी तरह। ये देखिए, इसको बिल्कुल अच्छी तरह आपने इसलिए मिक्सअप करना है कि आपकी जो फ्राइज़ है ना वो ना टूटे और इसको अच्छी तरह मिक्सअप भी हो जाए। ठीक है, एंड देन इसको आपने इसके अंदर हमने अपने इंग्रेडिएंट्स डाल देने जितने भी मैंने आपको स्पाइसेस बताए थे लास्ट से लास्ट क्लिप के अंदर। ठीक है, इसमें हम लोगों ने सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए एंड देन अगेन इसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेंगे हम लोग, ताकि ये सारा मसाला एक जगह पे ना ठहरे, मतलब सारी उसमें एक साथ फ्राइज़ वगैरह के अंदर ऐड हो जाए। ऐड होने के बाद इसे पहले फर्स्ट हम मिक्स करते हैं ताकि वेल तरीके से मिक्स हो, ताकि टेस्ट बहुत मज़े का आए। आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी आई नो ये रेसिपी, क्योंकि संडे स्नैक्स रेसिपी है। हर कोई ये संडे को तैयार कर सकता है इजी वे के अंदर एंड ट्राई ज़रूर करिएगा इस डिश को प्लीज़। ठीक है, देन इसको हम थोड़ी देर के लिए स्टे डाउन कर देते हैं। इसमें हल्की सी वाइट जर्दी डालकर अंडे। ठीक है, देन मैंने इसे कैप रख दिया। ठीक है, ये मेरे पास अंडे की वाइट जर्दी है। ये जर्दियाँ ये रही और वाइटनेस उसकी वो रही, जो उसका वाइट हिस्सा होता है ना वो मैंने अलग कर लिया, जर्दियाँ अलग कर ली एंड वो चीज़ें अलग कर ली। देख सकते हैं आप लोग, ऐसे एक साथ नहीं डालेंगे हम लोग इसमें। ठीक है, हम लोगों ने वाइटनेस अलग कर लिया एंड जर्दियाँ अलग कर ली हैं। उसके बाद मैं आपको आगे का स्टेप बताती हूँ कि आगे आप लोगों ने क्या करना है। आगे आप लोगों ने सबसे पहले तो अपने इसको गर्म होने के बाद ये देख सकते हैं आपको इसका इंटरफेस कितना मज़े का हो गया, यम्मी सा हो चुका है, इतने मज़े का लग रहा है। मे बी आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगेगा इसका टेस्ट भी और ये भी। एंड देन अब क्या करना है, हमने इसके अंदर एग की वाइटनेस ऐड कर देनी है। मैंने वाइटनेस ऐड कर दी है, पूरे अच्छी तरह आपने फैला के ऐड कर देनी है वाइटनेस। उसके बाद फिर हम लोग अगले प्रोसेस के अंदर इसमें पहले चम्मच से इसको स्प्लैश करेंगे पूरे इस पर, ताकि अच्छा सा मज़ेदार सा टेस्ट आए और फ्राइज़ के अंदर बाइट करते हुए एग का टेस्ट आए। ठीक है, देन इसके अंदर आप लोगों ने ऐड करनी है अब सर्दी। तो देख सकते हैं आप लोग, मैंने सर्दी भी ऐड कर दी, तो मज़े की क्यूट क्यूट सी लग रही है। आप लोग भी चाहते हैं ऐसे ही बनाना तो आप लोग मेरा एक शॉर्ट है वो ज़रूर वॉच करिएगा, उसमें मैंने इसका तरीका बताया है कैसे ऐसे बनती है। ठीक है, देन इसको 5 मिनट के लिए कैप ढक कर रख दीजिएगा एंड
आपकी मज़ेदार सी यम्मी सी फैंटास्टिक एग फ्राइज़ रेडी हो चुके हैं। पोटैटो एग फ्राइज़ बहुत ही मज़े के लग रहे हैं, इनमें ऑर्गेनिज़ बहुत है। आप देख सकते हैं कितने यम्मी लग रहे हैं। होप सो आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी वीडियो। अगर आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, पुट दी बेल आइकन इनटू ऑल एंड अल्लाह हाफ़िज़।